I am Monica ma'am, your class teacher from Bright Public School. Today we will study English. तो बच्चों आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम इंग्लिश पढ़ेंगे. पिछले क्लास में हमने इंग्लिश में क्या पढ़ा था? पिछले क्लास में हमने इंग्लिश में फोनिक साउंड ऑफ ओ पढ़ा था ना. हमने फोनिक साउंड ऑफ ए, फोनिक साउंड ऑफ ई, आई, ओ पहले से पढ़ लिया. आज हम फोनिक साउंड ऑफ यू पढ़ेंगे. तो चलिए आप सभी मेरे साथ चैप्टर नंबर 7 निकालिए, फोनिक साउंड ऑफ यू. ओके, लेट्स स्टार्ट. फोनिक साउंड ऑफ यू. टाइम टू रीड एंड लर्न. ओके, तो आज हम ऐसे वर्ड्स पढ़ेंगे जिसमें कि फोनिक साउंड यू का यूज़ हुआ है. ओके, यू वर्ड से CUB जहाँ यू यूज़ हुआ है ना, ऐसे वर्ड्स हम पढ़ेंगे जिसमें कि फोनिक साउंड यू आए हैं. चलिए हमारे साथ सभी पढ़िए. CUB कप, TUB टब, BUN बन, GUN गन, BUG बग, MUG मग, HUT हट, NUT नट, CUP कप, PUP पप, BULL. हमने बताया था ना, एक ही वर्ड जब दो बार लिखे रहे तो उसे हम डबल पढ़ते हैं. तो BULL बुल, फिर PULL पुल. तो यहाँ हमने देखा कि यू फोनिक साउंड यू से वर्ड बने हैं ना. CUB कप, TUB टब, BUN बन, GUN गन, BUG बग, MUG मग, HUT हट, NUT नट, CUP कप, PUP पप, BULL बुल, PULL पुल. पुल मतलब खींचना है ना. तो चलिए अब हम फोनेटिक ड्रिल पढ़ेंगे. ठीक है, राइमिंग वर्ड जैसे. चलिए UB जिसके लास्ट में आएंगे. हाँ, तो CUB कप, DUB डब, HUB हब, NUB नब, RUB रब, TUB टब. ओके, तो यहाँ पे UB वर्ड सबके पीछे आया ना. हाँ, उसी तरह UN. नेक्स्ट BUN बन, FUN फन, GUN गन, NUN नन, RUN रन, SUN सन. तो UN वर्ड से हमने पढ़ा ना, UN जिसके लास्ट में आए हैं वैसे सारे वर्ड्स हैं ये. अब है UG. BUG बग, HUG हग, MUG मग, JUG जग, RUG रग, TUG टग. है ना. चलिए नेक्स्ट UT. BUT बट, CUT कट, GUT गट, HUT हट, NUT नट, RUT रट. अब है UP जिसके लास्ट में UP है. UP आप, CUP कप, DUP डब, GUP गप, PUP पप. मेरे साथ सभी बोलिए SUP सप. ओके, अब है ULL जिसके लास्ट में आए वैसे वर्ड्स पढ़ेंगे. BULL बुल, FULL फुल, KULL कुल, LULL लुल, DULL डुल, PULL पुल. ओके, नेक्स्ट क्या है? टिक द करेक्ट पिक्चर्स. अब इसमें हमको क्या करना है, जो इस साइड पिक्चर्स हैं उनसे जो सेम पिक्चर है उसमें हमें टिक करना है. ये क्या है बच्चों? JUG जग. अब जग कौन है इसमें? ये तो सन है, ये हुआ जग, ये हो गया कप. तो यहाँ जग, इसमें हमने टिक किया. अब ये क्या बेटो? पढ़िए. BUN बन है ना. बन ये तो टब है, ये है बन. आइए क्या है ये जल्दी बताइए आप लोग. हमने पढ़ा था ना यहाँ पे CUB कप. वेरी गुड. तो ये है कब. तो यहाँ पे हमने ये बन है ना, तो हमने यहाँ बन में टिक लगाया. फिर ये क्या है? सन, SUN सन. ये क्या है? बग है ना. और ये हट, ये सन. तो सन को हमने टिक किया चूँकि ये सन है. अब ये क्या है? पप, PUP पप. अब कौन सा इसमें पप है? ये. वेरी गुड, पप. इनसर्कल द ऑड वन आउट. ओके, तो इसमें हमें क्या करना है कि जो UG वर्ड जिसके लास्ट में UG वर्ड हो वैसे वर्ड से मिलता जुलता जो शब्द नहीं है उस शब्द में हमें सर्कल करना है. ऑड वन आउट, एक जैसे जो नहीं है, जो बिल्कुल अलग है. अब देखिए UG, HUG हक, RUG रग, RUN रन. यहाँ तो रन अलग है ना, तो हमने इसे सर्कल किया. फिर ULL. फिर अभी ऐसे वर्ड से चलिए. BILL बिल,
BULL बुल, FULL फुल, यहाँ पे ये हो जाएगा, है ना, क्योंकि इसके लास्ट में तो ILL है, ULL तो नहीं है। फिर UN, BUN बन, NUN नन, NUB नब, इसमें ये होगा क्योंकि इसके लास्ट में तो UN नहीं, U भी है ना। चलिए UT, BUT बट, DUP डप, GUT गट। अब इसमें ये होगा क्योंकि इसमें तो अप लिखा हुआ है, हमें लास्ट में UT वर्ड से वर्ड बनाना था, तो इसमें ऑड वन आउट हो जाएगा, DUP डप। अब UB, ठीक है, MUG मग, HUB हब, DUB डब, यहाँ पे UG हो वाले वर्ड होगा, है ना, मग। तो बच्चों आप कॉपी में किस तरह लिखिएगा मैं अभी आपको बताती हूँ। चलिए, इस तरह आप अपनी कॉपी में पिक्चर्स एक साइड बना के यू साउंड वर्ड यू वाले वर्ड्स लिखिएगा। ओके, तो क्या हमने लिखा है, ये क्या है, मग, MUG मग, CUP कप, HUT हट, BUN बन, SUN सन। आप लोग बोलिए क्या है, TUB टब, GUN गन, गन तो सभी के पास रहता है ना, आप लोग मेले में खरीदते हैं ना। चलिए, NUT नट, BUG बग, PUP पप। तो बच्चों आप सभी को साउंड वर्ड यूज समझ में अच्छी तरह आ गया होगा। आप इसे अच्छी तरह अपनी कॉपी में लिखकर लर्न कीजिएगा। ओके, बाय बाय, टेक केयर।